بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام ڈاکٹر محمد حارث خان برکی ہے۔ میں ہزاروں لوگوں کا سائیکیٹرک اور سیکٹر کوچ ہوں۔ ہمارا ٹاپک پری میچور ایجاکولیشن یعنی کہ صورت الانزال ہے۔ اس ٹاپک پہ میں نے پہلے بھی دو ویڈیوز اپلوڈ کی ہیں، اگر آپ چاہیں تو ان ویڈیوز کو دیکھیں تاکہ ہمارے ساتھ آپ کنٹینیو کر سکیں۔ ہم نے بتایا تھا کہ پریمیچور ایجیکولیشن لوگ عام طور پر دو منٹ سے پہلے پہلے ڈسچارج ہو جاتے ہیں اور ان کا پارٹنر جو ہے انسیٹسفائی رہ جاتا ہے۔ اس کی میڈیکل ٹریٹمنٹ موجود ہے اور اس کے علاوہ کچھ سائیکولوجیکل ٹیکنیکس ہیں، میں آج آپ کے ساتھ وہ ٹیکنیکس شیئر کروں گا جو کہ آپ اپنے ٹائم کو ڈیلے کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں جو سب سے پہلی ٹیکنیک میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اس کا نام ہے سکروٹل ٹک۔ سکروٹل ٹک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان کی جو خصیوں کی تھیلی ہے اسے ہم سکروٹم کہتے ہیں۔ تو جب انسان سیکس قریب آ جاتا ہے ڈسچارج کے اور جوں جوں اس میں ایکسائٹمنٹ کا لیول بڑھتا ہے تو اس کے جو خصیے ہیں یعنی کہ ٹیسٹس جو ہیں وہ اس کی جو تھیلی ہے اس میں اوپر کی طرف اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں، یعنی کہ یہ خاصے اوپر چلے جاتے ہیں اور انسان سیکس کی ایکسائٹمنٹ محسوس کرنا شروع ہو جاتا ہے کہ جیسے وہ ڈسچارج کے پاس پاس ہے۔ اس ٹائم پہ اگر آپ اپنے خصیوں کو آرام سے پکڑ کر نیچے لے جائیں یعنی کہ انیشیل پوزیشن پہ لے جائیں تو آپ کو ایسے لگے گا کہ جیسے آپ دوبارہ ٹائم لگانے کے قابل ہو چکے ہیں۔ تو آپ یہ کام بار بار کر سکتے ہیں، اپنے ٹائم کو آپ جتنا چاہیں اس ٹیکنیک کے ذریعے آپ بڑھا سکتے ہیں۔ یہ ٹیکنیک کب اپلائی کرنی ہے یہ میں ویڈیو کے اینڈ پہ آپ کو بتاؤں گا۔ دوسری ٹیکنیک ہے جسے ہم کہتے ہیں ڈاؤ میتھڈ۔ ڈاؤ میتھڈ بڑا پرانا میتھڈ ہے کہ انسان کی پخانے والی جگہ اور سکروٹم اس کے جو بیچ والا حصہ ہے اسے ہم کہتے ہیں پرینیم۔ یہ پریمیم جو ہے یہاں پر پریمیم میں بہت نروز جو ہیں اور ویسل جو ہیں جو کہ آپ کے نروز کی طرف جا رہی ہیں یہ بالکل سکن کے پاس ہوتی ہیں۔ مثلا اگر ان کو کوئی ڈیمیج ہو جائے تو آپ کے پینس کو آپ کے نروز کو باقاعدہ اس میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے۔ ہاں جب آپ کا ایکسائٹمنٹ کا لیول بڑھنا شروع ہو جاتا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ڈسچارج ہونے کے پاس پاس آ رہے ہیں تو آپ اسی جگہ پر یعنی کہ اپنے اینس اور سکروٹم ان دونوں کے بیچ میں بالکل مڈل پوائنٹ پہ آپ اپنی دونوں چاروں انگلیاں اندر کی طرف پریس کریں۔ نتیجہ یہ نکلے گا کہ جو نروس پینس کی طرف جا رہی ہیں ان کے پیغامات رک جائیں گے اور جو نیچے سے اوپر جا رہی ہیں دماغ کی طرف ان کے بھی میسیجز رک جائیں گے اور آپ کا جو ڈسچارج ہونے کی پوزیشن ہے وہ رک جائے گی، یعنی کہ آپ ڈسچارج نہیں ہوں گے۔ تو اس طریقے سے بھی آپ اس میتھڈ کو بار بار اپلائی کر سکتے ہیں، آپ اپنے ٹائم کو بڑھا سکتے ہیں۔ تو لیکن اس میں میں دونوں ٹیکنیکس کے متعلق ایک بات بڑی طور پر واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ٹیکنیکس جو ہیں یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو کہ ماڈریٹ پیشنٹ ہیں، یعنی کہ بہت سویئر پیشنٹ نہیں ہیں پریمیچور ایجاکولیشن کے۔ یعنی کہ جو پریمیچور ایجاکولیشن کے بہت سویئر پیشنٹ ہوتے ہیں وہ عام طور پر ود ان 20 سیکنڈ 10 سیکنڈ ڈسچارج ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ ٹیکنیکس وہاں کام نہیں کریں گی، یعنی کہ یہ ایسی ٹیکنیکس ہیں جو کہ جن کا ایک منٹ کا ٹائم ہے اس کو آپ بڑھا کے آگے لے جا سکتے ہیں۔ اب ہم نے جو اہم بات جو میں کہہ رہا تھا کہ یہ ٹیکنیک اپلائی کب کرنی ہے، کن فیلنگز میں کرنی ہے، اس کے لیے میں آپ کو ایک بتاؤں کہ آپ ایک طریقہ استعمال کریں کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ ڈسچارج ہونے لگتے ہیں تو آپ کو ایک اشارہ ملتا ہے جو ایک اشارہ بتاتا ہے کہ اب آپ کا ڈسچارج ہونا ناگزیر ہے، تو ہم اسے ناگزیر پوائنٹ یعنی کہ انایویٹیبل پوائنٹ کہتے ہیں۔ اب آپ یہ کریں کہ آپ اپنا ایوریج ٹائم دیکھ لیں کہ مثال کے طور پہ 30 سیکنڈ ہے تو آپ 30 سیکنڈ کے بعد 10 سیکنڈ کے بعد رکیں اور اپنے احساسات پہ غور کریں کہ آپ کیا محسوس کر رہے ہیں، جسم میں حرارت ہے، اکھڑا ہوا ہے جسم، جوش چڑھا ہوا ہے۔ پھر آپ مزید 10 سیکنڈ کے بعد
आप फिर अपने आप को महसूस करें कि आप कैसा महसूस करें, उन एहसास को गौर से अपने ऊपर अप्लाई करें, देखें चक्कर आ रहे हैं, मुंह खुश्क हो रहा है, सुरूर आ रहा है और पीनस की इरेक्शन बहुत ज़्यादा हाई हुई हुई है, तो आप उस कैफियत को नोट करें। फिर अगले जो 10 सेकंड के बाद आप देखेंगे कि आप नागुजीरियत के पॉइंट पर पहुंच जाएंगे और जिसके बाद आप डिस्चार्ज हो जाएंगे, यानी कि नागुजीरियत पे आपको रोकने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वहां पर रोकना मुमकिन नहीं है। अब जो अहम बात जो मैं बताना चाह रहा था कि जब आप सेक्स कर रहे होते हैं तो नागुजीर से पहले की कैफियत जो मैंने बताया था 10 सेकंड के बाद 20 सेकंड, एक एवरेज बंदा जो 30 सेकंड लगा रहा है, तो उसमें कैफियत में जो ही आप पहुंचे तो आपको पता होना चाहिए कि आपके दिमाग में घंटी बोलनी चाहिए कि हाँ अब मैं डिस्चार्ज होने के बिल्कुल करीब आ रहा हूँ। तो आपको सिर्फ शक भी पड़े कि हाँ मैं करीब आ रहा हूँ तो आप रुक जाएंगे तो आप अपने एक्साइटमेंट की फिर निचली फेज में चले जाएंगे। नतीजा ये निकलेगा कि आप दोबारा सेक्स करने के काबिल हो जाएंगे। तो आप इस चीज़ की प्रैक्टिस करते रहेंगे, शुरू में हो सकता है आपको डिस्चार्ज हो जाए, आप नागुजीर से पहले की यानी कि प्री इनेविटेबल जो फीलिंग्स हैं, कैफियत है, उसका अंदाज़ा ना लगा सकें, लेकिन बार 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 की जो एफर्ट है और जो आपकी मश्क है उसके बाद आप यकीनी तौर पर बहुत अच्छे ट्रेन हो जाएंगे और अपने टाइम को पॉज़ मेथड के ज़रिए। अब जो मैंने टेक्निक्स आपके साथ डिस्कस की हैं कि जो ही आप प्री इनेविटेबल फीलिंग्स यानी कि नागुजीरियत से पहले की फीलिंग्स जब आप पर आए तो उस वक्त आप स्क्रोटल टग इस्तेमाल करें, आप चाहे डॉ मेथड यूज़ करें, तो आप देखेंगे कि आपके जो रिजल्ट्स हैं वो बहुत बेहतर हो जाएंगे। जो तीसरी टेक्निक जो बहुत मशहूर है जिसको लोग कीगल एक्सरसाइज कहते हैं, आमतौर पर ये हम लोग जानते हैं कि ये पेशाब की लोगों को जो निकल जाता है उसको ठीक करने के लिए इस्तेमाल होती है कि आप अपने पीनस के प्रीनियम के मसल्स को अकड़ाते हैं, यानी कि जो आपकी एनस है पखाने वाली जगह आप रोज़ जोर से टाइटली बंद करते हैं जैसे, और पेशाब की नाली को जैसे बंद करते हैं। आपको पता होगा जैसे आप पेशाब करें आप उसे रोकें तो जो मसल्स काम करते हैं आप उन पर गौर करते हैं कि जब मैंने ऐसे पेशाब को रोका तो आप एक दफ़ा अपने मसल्स की पहचान कर लेते हैं कि ये वो मसल्स हैं जो कि पेशाब रोकने में मददगार हैं। तो आप फिर उसके बाद आराम से बैठे हों सोफे पे कंफर्टेबली, आप वैसे ही अप्लाई करें टेक्निक कि जैसे आप पेशाब रोक रहे हैं, आप अपने मसल्स के लिए एक सेकंड उसको प्रेस करें, उनको कॉन्ट्रैक्ट करें, फिर छोड़ दें, फिर करें, फिर उसके बाद आप कॉन्ट्रैक्ट करें, अगली दफ़ा 2 सेकंड का वक्फा दें, फिर 4 सेकंड का वक्फा दें। सो आप ये मश करते रहेंगे तो आपके जो मसल्स हैं प्रीमियम के मसल्स वो स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, जो उनका कंट्रोल बढ़ जाएगा। लेकिन ये एक आम टेक्निक है जो कि लोग कीगल एक्सरसाइज को जानते हैं, जो सेक्स पे जानते हैं वो अक्सर इस टेक्निक को जानते हैं, लेकिन वो कहते हैं हमने ये एक्सरसाइज की हमें कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा और हमारी बुक्स भी ये कहती हैं कि इससे इतना फ़र्क नहीं पड़ता, ये पेशाब को रोकने में ज़्यादा मददगार है जबकि टाइमिंग पे इतना असर इसका नहीं है। लेकिन अब जो मैं आपको टेक्निक बताने जा रहा हूँ ये बहुत अहम है, इसका नाम है रिवर्स कीगल। रिवर्स कीगल का मतलब यह है पहले हमने अपने प्रीमियम के मसल्स को अकड़ाया, स्ट्रॉन्ग किया, अब हमने इन प्रीमियम के मसल्स को रिलैक्स करना सीख रहे हैं क्योंकि जो टाइट मसल्स हैं यहाँ पर डिस्चार्ज जल्दी होता है। तो वो आपने कैसे करनी है, हमने देखा है कि जब हम सांस लेते हैं तो हमारा पेट बाहर आ जाता है क्योंकि हमारे सीने में और पेट के दरमियान एक पर्दा होता है जिसे हम डायफ्राम कहते हैं। डायफ्राम नीचे से हो जाती है तो पेट इंसान का बाहर आ जाता है, तो हमने इसी तरह सांस लेते हैं, लेकिन हमारा एक डायफ्राम जो है वो हमारे नीचे पेल्विस के नीचे भी है, उसे हम कहते हैं यूरोजेनिटल डायफ्राम, तो वही प्रीमियम के जो मसल्स हैं वो होते हैं, हमने उनको रिलैक्स करना सीखना है। उसको रिलैक्स करने का तरीका ये है कि आपका जब डायफ्राम नीचे जाए और आपका जब पेट बाहर आता है तो आप उसे बाहर ना आने दें बल्कि आप अपने मसल्स को टाइट कर लें। टाइट ऐसे कर लें जैसे आपके कोई पेट में मुक्का मारने लगा है तो आप अपने पेट को टाइट कर लेते हैं और फिर सांस लें गहरा, और फिर वो सांस का जो इफेक्ट है वो आपके निचले डायफ्राम की तरफ जाएगा, यूरोजेनिटल की तरफ जाएगा, तो आपके मसल रिलैक्स होंगे तो आपको कंट्रोल जो है वो आपका बढ़ना शुरू हो जाएगा। या आप सिंपली झुककर अपने पांव पकड़ लें और सांस लें, आपकी
पेट ऑटोमेटिक जो है वो अकड़ जाएगा और आपका यूरोजेनिटल डायफ्राम रिलैक्स हो जाएगा। अब मैं जो आपसे बात जो शेयर करना चाहता हूँ कि इसको आपके प्रीनियम के मसल्स को कंट्रैक्ट करना भी आना चाहिए जैसे हमने कीगल के एक्सरसाइज में देखा, आपको रिलैक्स करना भी आना चाहिए जैसे हमने रिवर्स कीगल में देखा। तो ड्यूरिंग सेक्स आप अपने जो मसल्स हैं उसको अपने कंट्रोल में रखें, काबू में रखें। जब देखें कि आप एक्साइटमेंट का लेवल बढ़ रहा है तो आप अपने को रिवर्स कीगल लगा के अपने मसल्स को रिलैक्स कर लें तो आपको लगेगा जैसे आपका टाइम जो है वो अब डिले होना शुरू हो गया है। तो ये बहुत काम की चीज़ है, आपको दोनों एक्सरसाइज करनी है, मसल्स को अकड़ाने का तरीका भी आना चाहिए और उनको रिलैक्स करने का तरीका भी आना चाहिए। तो ये इंशा अल्लाह अगर आप इसकी प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आप बग़ैर दवाई के, लेकिन फिर मैं वही बात करूँगा जो मैंने पिछली दफ़ा की थी कि जो अल्ट्रा शॉर्ट प्रीमच्योर इजैकुलेटर्स हैं ये वहाँ काम नहीं करेगी, उसके लिए हमारे पास मेडिसिन हैं और फिर उसके साथ हम ये एक्सरसाइज करवाते हैं तो तब जाके प्रीमच्योर इजैकुलेटर जो अल्ट्रा शॉर्ट है वो रिस्पॉन्ड करता है। लेकिन जो एक आम 30 सेकेंड 1 मिनट का है पेशेंट वो इन चीज़ों के साथ उसको यूटिलाइज कर सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।